यास्मीन कुकिंग को सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जी, आज मैं बना रही हूं चिकन तवा रोस्ट। अगर आपको इसकी रेसिपी इंग्लिश में रिटन चाहिए तो आपको मेरे फेसबुक पेज से मिल जाएगी। फेसबुक पेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इन्हें लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए आपको बताते हैं कि चिकन तवा रोस्ट बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। जी, मैंने एक चिकन ले लिया, उसमें जिसका वज़न है 1 किलो। तो जहाँ उसकी पसलियाँ वगैरह होती हैं वहाँ से इसके कट लगा लें और इसको इस तरह चौड़ा कर लें। और साथ में ये छुरी की मदद से आपने चेस्ट पीस के ऊपर और लेग्स पीस के ऊपर इस तरह कट लगा लेने हैं जिस तरह मैंने लगाए हुए हैं। इससे ये है कि मसाला अच्छी तरह से जज़्ब हो जाता है, तो कच्चा मीट नहीं रहता, बहुत जल्दी कुक हो जाता है। मसालों में चाहिए 1 टेबलस्पून चाट मसाला और 1 टीस्पून सुरख मिर्च, 1 टीस्पून काली मिर्च और 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर। नमक अपने जायके के मुताबिक इस्तेमाल करें। 1 टेबलस्पून तंदूरी मसाला और इसके साथ हमें चाहिए होगा 1 टेबलस्पून मोटा कुटा हुआ ज़ीरा, कसूरी मेथी 1 टेबलस्पून और लहसुन 2 टेबलस्पून चाहिए। और इसके साथ हमें लेमन जूस चाहिए तकरीबन 7 से 8 टेबलस्पून। ये रहा, अगर आप चाहें तो आप फ्रेश भी यूज़ कर सकते हैं लेमन जूस। सबसे पहले आपने क्या करना है, इतना खुला बर्तन लें जिसमें चिकन अच्छे से सेट हो जाए। तो इसमें लेमन जूस ऐड कर देते हैं और जो सारे मसाले हैं वो आप ऐड करें। ऐड करने के बाद आपने इसे अच्छी तरह मिक्स करना है। और यहाँ आपको बताना चाहूँगी कि जितने भी चिकन रोस्ट की रेसिपी है अवन के बगैर, उन सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो प्लीज़ देख लीजिएगा। और ये देखिए, इस तरह सारे मसाले ऐड करें। और इस स्टेज पे अगर आप चाहें तो इसके अंदर चिकन क्यूब्स भी ऐड कर सकते हैं या चिकन पाउडर, उससे बहुत अच्छा एक फ्लेवर आ जाता है। अब अच्छे से चिकन को मसाला लगाएं। जो इसकी चेस्ट साइड है उसके ऊपर आपने जिधर कट लगाए हैं सारा उसमें आपने मसाला भरना है। लेग्स के ऊपर भी एक साइड से मैं लगा चुकी हूँ, दूसरी साइड से ये भी लगा रही हूँ। तो इसको लगाने के बाद आपने इसको रखना है मैरिनेट होने के लिए तकरीबन 3 से 4 घंटे के लिए। जो लेमन जूस है वो बहुत जल्दी इसको मदद देगा गलने में और मैरिनेट होने में। अभी मसाला लगा दिया और इस तरह इसको चिकन को आपने फ्लैट करके रखना है और उसकी जो चेस्ट साइड है आपने ऊपर रखनी है। तो अब आप कोई सी भी प्लेट ले लें, प्लास्टिक की ले लें, कोई सी भी पुरानी प्लेट, तो उसको आप इस चिकन के ऊपर रखें। और ये देखिए इस तरह। और इसके ऊपर आप कोई हैवी सी चीज़ रख दें जिसका वज़न काफ़ी हो, पत्थर वगैरह या इस तरह की कोई चीज़ आप रखें। और इसको आपने मैरिनेट होने के लिए रख देना है 3 से 4 घंटे के लिए फ्रिज के अंदर। तो इससे ये है कि इसकी शेप बहुत अच्छी रहेगी और ये थोड़ा सा पतला हो जाएगा, तो पकने में बहुत आसानी हो जाएगी। चिकन अच्छे से मैरिनेट हो चुका है, ये रहा। और थोड़ा सा इसने मॉइस्चर भी लूज़ किया है। तो अभी हमने क्या करना है कि तवा हमने रखा हुआ है गर्म होने के लिए। 2 टेबलस्पून ऑयल ऐड करें इसके ऊपर और इस चिकन को आपने रखना है। जो उसकी पसली वाली साइड है वो आपने नीचे रखनी है। और अब आपने क्या करना है कि इसके ऊपर दोबारा से वो प्लेट रखनी है। ये जो इसका मैरिनेट है ये आप ऐड कर दें जो थोड़ा रह गया है बोल के अंदर। तो इसके ऊपर दोबारा से आप प्लेट रखें और प्लेट रखने के बाद वही हैवी चीज़ दोबारा आप इसके ऊपर रखें और बिल्कुल आप इसको स्लो से मीडियम हीट पे रखने पकने दें तकरीबन 10 मिनट के लिए एक साइड से, ऐसे करके। तो आप इसे रखते हैं 10 मिनट के लिए। अभी एक साइड से ये पका है तो मैंने इसकी साइड चेंज की है, दूसरी साइड मैंने कर ली है। तो अभी आप उसी साइड पे फिर आप प्लेट रखें इसके ऊपर और वही हैवी चीज़ को रख के तो इसको दूसरी साइड से भी 10 मिनट के लिए पका लें। जी, अब मैंने दोबारा इसकी पसली जो साइड है वो नीचे कर दी है, चेस्ट साइड ऊपर की है। तो थोड़े से मैंने इसको डार्क पैचेस दिए हैं ताकि देखने में अच्छा लगे। तो आपकी मर्ज़ी है, अगर आपको इसको थोड़ा सा डार्क पैचेस देना चाहते हैं या फिर आप बिल्कुल लाइट रखना चाहते हैं। तो अब इसके ऊपर हमने बटर लगाना है थोड़ा सा कलर देने के लिए और फ्लेवर देने के लिए। तो ये जिस तरह मैं लगा रही हूँ, लगाने के बाद आपने फिर दोबारा से इसको ढक के पकने देना है 5 मिनट के लिए। प्लेट दे के फिर वही हैवी चीज़ इसके ऊपर रखें कोई सी भी और इसको 5 मिनट के लिए पकने दें।
अब ये चिकन तैयार हो चुका है। 2-3 दफ़ा इसको उलट पलट करके आपने पका लेना है। और अब मैं इसकी जो लेग्स हैं उनको अलग करके आपको दिखाऊंगी भी कि कैसे ये बिल्कुल पक चुके हैं अंदर से, क्योंकि ऐसा ना लगे आपको कि अभी चिकन कच्चा है और देखने में ऐसा लुक आ रहा है कि जैसे कुक हो चुका है, लेकिन इसका बिल्कुल इनसाइड भी कुक हो चुका है और बहुत ज़बरदस्त बन गया है। तो अभी मैं आपको क्लोज़अप करके चिकन का दिखाती हूँ। ये चिकन की लेग्स देखें, दोनों परफेक्ट कुक हो चुकी हैं, क्योंकि जो लेमन जूस मैं इसके अंदर ऐड किया है काफ़ी सारा, उसकी मदद से बहुत जल्दी ये पक गया। और जिस तरह हमने इसको शेप दिया तो उसमें तकरीबन ये 25 से 30 मिनट में बहुत जल्दी आराम से पक जाता है। ये देखें कितना खूबसूरत, कितना मज़े का और टेस्टी पक चुका है। तो आप इसको चावलों के साथ सर्व कर सकते हैं, बॉयल चावल के साथ, या फिर आप इसको नान के साथ सर्व करें चटनी के साथ। तो ये देखें बिल्कुल अब तैयार हो चुका है। तो मैं अभी आपको इसे सर्व करके इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी। जी ये रहा चिकन तवा रोस्ट की रेसिपी और अब ये तैयार है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। ट्राई कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।